हिचकी, अगर आपको हिचकी आ रही है आप लीजिए टैबलेट लायोफेन, बहुत ही अच्छी दवा है। समझ गया। यूजुअली इसका कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है, लेकिन किडनी फेलियर और लीवर फेलियर पेशेंट्स को लायोफेन अवॉइड करना चाहिए। ओके। बाद में आपका फैमिली डॉक्टर बताएगा कि आपको हिचकी क्यों आ रही है। एसिडिटी, फ्रेनिक नर्व इरिटेशन, रीनल फेलियर, किडनी फेलियर में भी हिचकी आ सकती है। बात तो सही है। लेकिन आप लायोफेन लीजिए, आपकी हिचकी ठीक हो जाएगी। टैबलेट लायोफेन। थैंक यू वेरी मच।